अगर तेज़ाबियत का मसला ज़्यादा रहे तो फिर हमारे ख़ित्ते में एक जरासीम जिसे हम एच पाइलोराई कहते हैं वो इन्फेक्शन भी तेज़ाबियत का बायस बनती है। अगर ये तमाम तर इन तजावीज़ पर अमल करते हुए कोई शख्स समझता है कि मुझे फिर भी तेज़ाबियत का मसला है तो उसे एक पखाने का टेस्ट करवाना चाहिए, जिसे हम स्टूल फॉर एच पाइलोराई यानी पखाने का एच पाइलोराई के लिए जो टेस्ट होता है उसमें ये अगर जरासीम आता है तो फिर इसका 2 हफ्ते का नहायत आसान इलाज होता है। कोई भी डॉक्टर उसके लिए अद्वियात तजवीज़ करेगा और ये मसला हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा।